सब एक्सपायर हो गए, सब एक्सपायर। फेस दिखाना बंदे का यार, काशी सब कुछ करो, सब कुछ करो यार। आप लोग प्लीज आप लोग आगे नहीं करो। आप प्लीज भाईजान। ये हमारी गाड़ी है जी, ये देखें। बड़े जगह खली हम ये लो आदत क्यों है ऐसे बंदे मारना। ये देखें, इस गाड़ी में पूरी फैमिली डेथ हो गई है। नहीं नहीं ठीक है, बच्चे ले गए नहीं यार, वे चार पिछली सीट पे बच्चे ट्रैक पे वालदा और केड़ा सुनो दाव देखो यार। चलते जाएं जी, रास्ता कोई नहीं यार, चलो चलते जाएं। जाते जाएं उस साइड का दरवाजा खुला नहीं। हाँ ये खोला हुआ था कि वो घर वाले ना को राबता शाबता हुए ना फिर भेजना। 483 ये गाड़ी नंबर है जी, 483। इसमें पूरी फैमिली डेथ हो गई है, देख सकते हैं। और इस गाड़ी में हम लोगों ने लोगों को जगाया इसलिए बाकी लोग सेफ हैं। ये हमारी गाड़ी है 2445, देख सकते हैं ये हालात हैं। इतनी स्नो है, ये गाड़ी की छत है, कोई सामान कुछ भी नहीं है, खाली छत है। और ये इतनी स्नो है इधर। आदमी लोगों की जान है जा रही है। ये नहीं कि काम लाना यार, एक क्या हो गया भाई, रास्ता दे यार। दरवाजा खोली कि ना।